बोट रॉकर्स 450 फ्लिपकार्ट की तरफ से एक हार्ड कार्टून में ये पैक होकर आया है। चलिए तो इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। बेहद हार्ड है ये प्लास्टिक। ये मुझे पड़ा है 999 रुपीज़ का ऑफ़र में, और बिना ऑफ़र का आप इसको 1499 रुपीज़ में खरीद सकते हैं। ये है हमारा प्रोडक्ट। इसको निकाल लेते हैं, इस बॉक्स को हम साइड कर लेते हैं। तो प्रोडक्ट को देखते हैं। ये बोट की ब्रांडिंग की गई है। रॉकर्स 450 ऑन ईयर वायरलेस हेडफोन की फीचर्स देख लेते हैं। 40 mm की ड्राइवर्स हैं, एडेप्टिव ईयर कप्स, ईयर बैंड्स हैं, ब्लूटूथ 4.2 की कनेक्टिविटी है, 15 आवर्स बैटरी बैकअप है, स्लीमलेस इंटीग्रेटेड कंट्रोल्स है, और वॉइस असिस्टेंट है जो कि गूगल और सिरी दोनों ही सपोर्टेड है। और पीछे इसी बोट की ब्रांडिंग है, ये प्रोडक्ट है। इसे भी खोल लेते हैं। तो रेक्टेंगल शेप में कुछ इसको पैक होकर आया है। इसको साइड कर लेते हैं, ट्रांसपेरेंट था। मेन प्रोडक्ट को पहले हम साइड रखते हैं। आते हैं इसके एसेसरीज़ पे। एसेसरीज़ में हमको मिलता है ऑक्स केबल, जो कि ये ऑक्स केबल है, जिससे आप बैटरी ख़त्म होने के बावजूद इसे चला सकेंगे मोबाइल से कनेक्ट करके। इसको साइड रख लेते हैं और अगले बॉक्स कंटेंट पे देखते हैं। एक माइक्रो USB टू USB केबल है ये। इससे भी आप अपना चार्ज कर सकते हैं। वैसे आपका जो फ़ोन का होगा उससे भी ये चार्ज हो जाएगा। ये आते हैं, वही होगा बोट की तरफ से एडवर्टाइजमेंट। दोनों तरफ ये बोट की एडवर्टाइजमेंट होती है। ये बोट अपनी एडवर्टाइजमेंट का रखा रहता है एक बुकलेट। ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन है, इसको भी हम निकाल लेते हैं, जो कि इसका यूज़र मैनुअल है। आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं कि इसको कैसे कनेक्ट करना है, कैसे इसको आप यूज़ कर सकते हैं। और ये है एक वारंटी कार्ड, जो आप वारंटी क्लेम कर सकते हैं बोट के वेबसाइट पे जाके। इसको भी रखते हैं। यही था बॉक्स कंटेंट। इसमें आते हैं मेन प्रोडक्ट के पास। तो हम प्रोडक्ट को भी देख लेते हैं। तो प्रोडक्ट को छूते ही सबसे पहले एक अच्छी सी फीलिंग आती है, प्रीमियम वाली। तो आप ये देख सकते हैं, बहुत ही शाइनी लगाया गया है इसमें। बहुत ही अच्छी हार्ड प्लास्टिक है, ये मजबूत है, और उसको छूते ही सबसे पहले एकदम फीलिंग ही अलग आई है। बहुत ही प्रीमियम है ये। मैं तो सबको रिकमेंड करना चाहूँगा ये इस प्राइस पॉइंट पे। तो अनबॉक्सिंग अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।